सबसे पहले क्या देखते हैं मॉडल क्या है हमारा। तो डेल का लैपटॉप है ये, तो ये फ्रेश कंडीशन अभी है। एक्चुअल में ये मॉडल है डेल का 3542 इसका, लेकिन हमारा सीरीज़ आजकल नाम में आता है। नॉर्मली हम बायोस में देखेंगे तो हमको देखो मॉडल नंबर दिखता है। तो ये क्या है, इंस्पिरॉन 15 3000 सीरीज़ है। अगर इसका मॉडल नंबर टैग नंबर कुछ देखना है तो जनरली बेस्ट आइडिया है अपना यहाँ पे टैग नंबर देखो। ठीक है, तो यहाँ पे इंस्पिरॉन 15 और यहाँ पे टैग नंबर को अगर हम नेट में सर्च करेंगे डेल के वेबसाइट में जाके तो हमको मॉडल नंबर दिख जाएगा। यहाँ पे कुछ कुछ और पॉइंट्स दिए रहते हैं। यहाँ पे अगर देखें तो 3876 समथिंग समथिंग दिखा रहा है ये, लेकिन एक्चुअल में मॉडल 3542 सीरीज़ का ही है ये। ठीक, अपना जो मदरबोर्ड देखते हैं या मदरबोर्ड का पार्ट नंबर है तो बाद में देखेंगे। पहले तो ये देखते हैं ये प्रॉब्लम आया किस तरह से है। कस्टमर का बोलना है ये शुरू में पावर ऑफ था बट ऑन हो गया, लेकिन डिस्प्ले नहीं आ रहा है। तो अपन क्या करेंगे, स्टार्टिंग से पावर प्लग करते हैं, ये अडाप्टर लगाते हैं इसका। ये अडाप्टर प्लग कर दिए। यहाँ पे हमारा प्लग करते ही एम्पियर क्या ले रहा है देख सकते हैं 0.360। और यहाँ पे ये एलईडी फ़िलहाल तो नहीं जला। पावर बटन प्रेस करते ये एलईडी जल गया। एम्पियर 330 340 ये वेरिएशन हो रहा है अभी इसी में। ठीक है, किसी तरह कुछ बीप नहीं है, कुछ एरर नहीं है। ये लाइट बंद हो गया अभी फ़िलहाल, लेकिन मदरबोर्ड चालू है। देखो डीवीडी राइटर ओपन हो गया, मतलब मदरबोर्ड ये ऑन है ये, और ये डीवीडी का एलईडी जल रहा है। यहाँ से एलईडी ज़रूर गायब हो गया है। तो ये एलईडी कोई बहुत बड़ा चीज़ नहीं है, ना कोई इम्पॉर्टेंट चीज़ है। वो लोग कस्टमर कई बार मिसगाइड हो जाते हैं इस चीज़ के लिए। ठीक है, तो ये बोर्ड ऑन है, डिस्प्ले नहीं है, इसका मेजर प्रॉब्लम ये है इसमें। तो इसको ओपन करते हैं, इसमें देखते हैं एक्चुअल प्रॉब्लम क्या है। सबसे पहला काम तो रैम वगैरह जनरली क्लीन कर लेते हैं, वो कस्टमर पहले कर चुका है। इसका बैटरी निकाल के चेक करेंगे हम सबसे पहले, अपना जो काम है। तो ये बैटरी रिमूव कर दिए। अब इसको पकड़ना फोन को, फिर से पावर ऑन करता हूँ, अडाप्टर लगा दिए। अभी कंजप्शन क्या है इसका देखो, ये 0 से अपनी अब बाई सेल्फ ऑन हो जा रहा है। ठीक है, 360 370 के आसपास जा रहा है। एलईडी ये ऑफ हो गया, लेकिन एम्पियर भी कंजप्शन वही है। बोर्ड ऑन है ये अभी भी। ठीक है, बट हमारा डिस्प्ले नहीं है स्क्रीन में कुछ भी, ना कीपैड में ना कहीं कुछ और। ठीक, तो कुल मिला के हमारा जो प्रॉब्लम है, एक बार बंद करके फिर चालू करते हैं। ये बंद हो गया। बंद होने पे क्या एम्पियर ले रहा है वो 0.010। ठीक है, 10 है। ऑन करता हूँ तो ये बराबर 350 360 तक जा रहा है ये। नेक्स्ट अब इसका काम से इसको ओपन करते हैं, उसके बाद आगे इसमें काम देखेंगे। तो ओपन कंटिन्यू करते हैं, वीडियो को ओपन करते हैं स्टार्टिंग से, कोई इशू नहीं है। इसमें टाइम लगने वाला है तो मैं क्या करूँगा, सीधा स्क्रू ड्राइवर ले करके थोड़ा फास्ट फास्ट इस पर ओपन हो जाएगा इलेक्ट्रिक स्क्रू ड्राइवर के थ्रू। तो पहले रेफ्रिजरेटर बाहर निकाल लेते हैं। हार्ड डिस्क निकाल चुका हूँ, रैम इसमें लगा हुआ है। कहीं पे कोई स्क्रू छूटा तो नहीं है, नहीं। अब इतना पीछे का स्क्रू खुलने के बाद में अब सीधा अपना फ्रंट में आना है। फ्रंट में आने के बाद क्या है, ट्वीज़र या कोई ऐसा चीज़ लेकर के कीपैड को यहाँ पे हल्का सा इसको टोचन नहीं करना है। इसको यहाँ पे लॉक लगा, उस लॉक को हल्का सा बस स्लाइड करना है। स्लाइड करते ही नाखून से या किसी भी चीज़ से हल्का सा उठाओगे, इससे क्या, यह निशान नहीं पड़ेगा। वो अदरवाइज क्या होता है, ऐसा तुमने यहाँ पूरा इसका निशान पड़ जाता है। अपने वो काम नहीं करना है, बस लॉक को हल्का सा प्रेस कर दो लॉक को, और कुछ ज़रूरत नहीं। खुल गया, इसको भी ओपन कर लेते हैं। पर भी यहाँ पे स्क्रू लगा है, एक और दो स्क्रू। सिंपली यहाँ पे क्या करो, नाखून से या किसी भी चीज़ से स्क्रू ड्राइवर वगैरह से हल्का सा यहाँ पे उठा लो। लॉक लगे रहता, बारीक बारीक, ज़्यादा बड़ा वो लॉक नहीं रहता। निकालना तो बस
ध्यान से, कुछ टूटे फूटे मत, नट वट को बस ज़रूर ध्यान देंगे, थोड़ा सा आवाज़ करेगा ये। यहाँ पे देखो बोर्ड डायरेक्ट ऑन क्यों हो रहा था कि इसका सीमोस बैटरी निकला हुआ निकला है। हुआ। ठीक है, मतलब कस्टमर इसको पहले भी खोल चुका है, तो सीमोस बैटरी निकला हुआ था। यहाँ पे इसको फ्लक्स किया, ड्राई किया हुआ दिख रहा है ये। और कहीं पे कुछ है क्या? वैसे कुछ तो नज़र नहीं आ रहा है। सीमोस बैटरी वाला कांड सबसे पहला दिखा है अपने को। धीरे धीरे ओपन करते हैं सबको। तो हर कोई चाहता है, हर कस्टमर चाहता है कि वो लैपटॉप खुद रिपेयर कर ले, बट ये पॉसिबल नहीं है। सीधी सीधी उल्टा अगर ऐसा कुछ करने जाएंगे तो पॉसिबल है और नेगेटिव में चला जाएगा। ऐसा काम ना ही करे तो बेहतर है। अगर आपको मालूम है पहले से तभी ये सब काम करें। इसमें एक चीज़ बोल गया, वाईफाई डिवाइस। तो ये मदरबोर्ड पूरी तरह से ओपन हो गया। मदरबोर्ड में कुछ खास किया हुआ नज़र तो नहीं आ रहा है। सीमोस बैटरी हमारा मिसिंग है, वही चीज़ बस दिख रहा है हमको। बस ये भी निकाल लेते हैं, अपने को टेस्टिंग के लिए लगेगा। चेक कहाँ से करना स्टार्ट करें, कैसे चेक करें, और प्रॉब्लम को कैसे आइडेंटिफाई करें। ठीक, तो सबसे पहले तो ये देखो, मदरबोर्ड में किसी तरह कोई फिजिकल डैमेज या काम किया हुआ वो नज़र आ रहा है तो उसको बस दिमाग में रखे रहो। बहुत सारे कंडीशन में होता है कि पहले से काम हुआ रहता है, वहीं पे कुछ ना कुछ प्रॉब्लम रहता है। तो यहाँ पे एक चीज़ हमको दिखा था कि सीमोस बैटरी निकला हुआ, और यहाँ पे फ्लक्स जैसे दिख रही है, फ्लक्स यूज़ किया गया है। और क्या दिख रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे इन रेजिस्टेंस वगैरह पे काम हम हुआ है। यहाँ पे पैड दिख रहा है थोड़ा सा, अगर ध्यान से देखें तो। ठीक, तो अब इसमें हमारा क्या क्या, सबसे पहले चेक करेंगे हमारा वोल्टेजेस क्या क्या अवेलेबल है बोर्ड में। ठीक है, तो सारे वोल्टेजेस वगैरह अच्छे से चेक कर लेंगे। वोल्टेज कैसे चेक करेंगे, उसके लिए हमको मदरबोर्ड ऑन करना है। आपके पास चेक करने के लिए दो ऑप्शन है, तो मल्टीमीटर है। मल्टीमीटर के थ्रू आप क्या कर सकते हैं, वोल्टेज टेस्ट कर सकते हैं। दूसरा क्या चीज़ है हमारे पास, डीएसओ है, जिसके थ्रू अपन वोल्टेज वगैरह प्रॉपर टेस्टिंग हो सकती है। कहीं कहीं पे ये होता है कि कुछ जगह वोल्टेजेस दिखाते हैं लेकिन वोल्टेज वो प्योरीफाई नहीं होते, उसको हम डीएसओ से पकड़ सकते हैं। तो फिलहाल नॉर्मली इसमें वैसा कोई केस, वो भी रेयर केस है प्योरीफाई वाला, उसमें जाएंगे फिल्ट्रेशन वाला, तो वो एक अलग कॉन्सेप्ट है सीधे सीधे। फिलहाल जनरल हमारे आते हैं कि मदरबोर्ड में प्लग करने के बाद हमारा कौन कौन सा सप्लाई बनना चाहिए, ऑन होने के बाद क्या क्या सप्लाई बनता है। ठीक है, तो ये देखो फैन इसका चल रहा है, मतलब कि बोर्ड हमारा ऑन हो गया है ना? तो ये सीमोस बैटरी निकलने की वजह से ही ये बोर्ड बाई सेल्फ ऑन हो जा रहा है। सीमोस बैटरी लगेगा तो ये ऑन होना बंद हो जाएगा, तो फिर से ऑन होगा, उस टाइम में अवेलेबल रहेगा ही। तो वहीं पे जाते हैं, तो एम्पियर अपना है कितना, 300 फ्लक्चुएट हो रहा है बीच बीच में, 350 325। ठीक, अब इसमें बोर्ड तो हमारा ऑन है, तो इस ऑन कंडीशन में ही अब इसका वोल्टेजेस चेक करते हैं कहाँ कहाँ पे हमको क्या क्या वोल्ट मिलना चाहिए। तो सबसे पहले ध्यान देना, यहाँ पे ये जो दो कॉइल दिख रही है, ये दोनों कॉइल क्या है, ये है 3 वोल्ट 5 वोल्ट वाले। तो यहाँ पे एक कैपेसिटर जो दिख रहा है ये आउटपुट वाली, तो यहाँ पे हमको एक जगह मिलना चाहिए 3.3 वोल्ट एग्जैक्टली, और एक जगह मिलना चाहिए 5 वोल्ट। तो यहाँ पे चेक करते हैं, माइनस प्लस को थोड़ा सा करेक्ट कर लें। ये कनेक्ट कर लिए। अब यहाँ पे चेक करते हैं हमारा एग्जैक्टली 3.3 वोल्ट करेक्ट है ये। हाँ, यहाँ पे इस कैपेसिटर में चेक करते हैं एग्जैक्टली 5 वोल्ट, मतलब हमारा यहाँ पे ये 100% ओके। नेक्स्ट काम बोर्ड में और क्या सप्लाई, तो बोर्ड अगर ऑन हो रहा है तो सीधे सीधे रैम सप्लाई सबसे पहला हमारा प्रायोरिटी। तो यहाँ पे ये लगा है रैम, और रैम का अगर सप्लाई हम चेक करें तो यहाँ पे है हमारा वोल्टेज गड़बड़।
इसका इनपुट अगर देखें 19 वोल्ट, 19 वोल्ट। ठीक है। तो ये उसके उस पर आईसी लगी हुई है। ये जो कॉइल है ये आउटपुट वाली कॉइल है। इस आउटपुट वाले कॉइल के हमेशा देखो आउटपुट में चेक करो, यहाँ पे एग्जैक्टली वोल्टेज है। तो जैसा कि बता रहा था कितना रैम क्या आता है, दो टाइप का आता है आजकल DDR3 में। एक DDR3 नॉर्मल आता है, कैसे आइडेंटिफाई करेंगे तो जब PC3 लिखा हुआ है, यहाँ पे PC3L लिखा हुआ है, ठीक है। इसमें दो टाइप का आता है। अभी जो PC3L है, L का मतलब यहाँ पे लो वोल्ट लो है। वोल्ट। तो इसकी जो रिक्वायरमेंट है 1.35 वोल्ट, लेकिन जो नॉर्मल रैम आता है 1.5 वोल्ट रहता है उसका रिक्वायरमेंट। उसमें केवल क्या मिलेगा आपको, PC3 लिखा मिलेगा, L नहीं मिलेगा। L मतलब लो वोल्ट। तो यहाँ पे हमारा जो वोल्टेज मिलना चाहिए था 1.3 वोल्ट, वो चीज़ अवेलेबल नहीं है। ये हमारे बोर्ड का सबसे मेन प्रॉब्लम है। और अगर कोई वोल्टेज चेक करते हैं जो हमको मिलना चाहिए उससे पहले या बनना चाहिए, तो रैम को वोल्टेज फिलहाल इग्नोर मारे, फिर से एक बार चेक करते हैं रैम वोल्ट मिसिंग और कुछ वोल्टेज मिसिंग है क्या है। तो रैम का वोल्टेज तो मिसिंग है ही। यहाँ पे CPU 4 वोल्ट 1.7 वोल्ट अवेलेबल है। PCH वोल्ट 1.05 वोल्ट ये भी अवेलेबल है, ठीक है। CPU 4 वोल्ट अवेलेबल है, PCH वोल्ट अवेलेबल है, बस हमारा रैम का वोल्ट अवेलेबल नहीं। अब इसी को हमको चेक करना है कि रैम का वोल्ट क्यों नहीं बन रहा है। तो यहाँ पे ऑलरेडी काम तो हो चुका हुआ है, बट हमको ये चेक करना है कि रैम का आईसी खराब है, मॉसफेट खराब है, या क्या ऐसे रीज़न है जिसकी वजह से हमारा वोल्टेज ही नहीं बन रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले हमारा काम करेंगे, हम चेक करेंगे रैम के कॉइल का इम्पीडेंस। इम्पीडेंस कैसे चेक करते हैं, तो डायोड रेंज में रखेंगे, रेड प्रॉप को रखेंगे ग्राउंड पे, और ब्लैक प्रॉप से जिस भी कॉइल का हमको इम्पीडेंस चेक करना है उसका अपन क्या करेंगे, वैल्यू चेक करेंगे। तो यहाँ पे रख लिए। अब ये कॉइल में चेक कर रहा हूँ इम्पीडेंस कितना आ रहा है, ये 0.115 3 वोल्ट 3.3 वोल्ट लाइन में इम्पीडेंस कितना है 300 से अबाउ। 5 वोल्ट में 400 से अबाउ, ठीक है। लेकिन रैम का वोल्ट जो है ये भी हमारी शॉर्टिंग नहीं है, ये कहीं ना कहीं सही है। ये जो इम्पीडेंस है, इसका मतलब इम्पीडेंस से क्या आइडिया हो रहा है अपने को, अगर इसका 100 से कम होता है या 50 से भी कम होता है, इसका मतलब हमारा रैम का सेक्शन जो है वो शॉर्ट है, ये सीधे से हमारा CPU शॉर्ट होता है उस कंडीशन में। अगर वैल्यू पूरा 0 आ रहा है या बहुत कम है, 20 है, 10 है, इसके आसपास आ रहा है, मतलब हमारा CPU शॉर्ट होगा। अभी इस केस में इसका शॉर्टिंग तो नहीं है। हमारा मेन जो प्रॉब्लम है कि रैम का वोल्टेज जनरेट नहीं हो रहा है, वो उसका क्या रिक्वायरमेंट है, वोल्टेज जनरेट कब होगा, इसी पे हमको मेन काम करना है। तो हमारा यहाँ पे रैम का आईसी देखते हैं जो हमारा रैम का वोल्टेज बनाएगा। तो ये रही रैम की आईसी, इसका लोकेशन क्या है और कोड क्या है, तो ये PU4901। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लोकेशन दिया हुआ है PU4901। ये है हमारा रैम आईसी, ये उनका स्विचिंग मॉसफेट, और इस रैम के जस्ट अपोजिट में दिया हमारा रैम वाला कॉइल। तो यहाँ पे हमारा 1.35 वोल्ट होना चाहिए, जो कि नहीं है। इसका रीज़न है हमारे वाली आईसी का प्रॉब्लम। तो आईसी ख़राब है, इसका रिक्वायरमेंट पूरा नहीं हो रहा है, उस चीज़ को अपन चेक करेंगे। यहाँ पे अपन एक दो चीज़ एक्स्ट्रा यूज़ करने वाले हैं, क्या DSO का कुछ आइडेंटिफिकेशन के लिए। किस टाइप का आइडेंटिफिकेशन कि हमारे बोर्ड में कि पॉसिबल है, कई बार क्या होता है कि आईसी अपने फंक्शन करती रहती है ना। आईसी सही है कि नहीं पहचानने के लिए एक दो तरीका है। जैसे एक तरीका हमारा जैसे गेट में पल्स चेक करना, अगर गेट पे ये ट्रिगर ले रहा है तो क्या इसका मतलब पॉसिबल हमारा आईसी सही है, अदरवाइज हमारा आईसी में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम। तो वही चीज़ कंफर्म करने के लिए सबसे पहले जो ये मेन मॉसफेट दिया हुआ है इसके मेन मॉसफेट गेट में रख के यहाँ पे ट्रिगर मेन्यू पे, अब यहाँ पे चेक करता कोई सीधा कोई पल्स दिखा रहा है क्या, ये मोड ऑन हो गया, इसी तरह का कोई पल्स नहीं है, कोई ट्रिगर नहीं है इसमें एक बार भी। से किसी और सप्लाई में अगर चेक करते हैं जो वहाँ पे बोर्ड में अवेलेबल है, क्या ट्रिगर मिलता है, हाँ यहाँ पे एक सेक्शन है हमारा क्या से सप्लाई का, ही PCH वाली। गेट पे रखा, बोर्ड ऑन किया, क्या मिला हमको यहाँ पे पल्स डिटेक्ट कर लिए बराबर, मतलब कि वाली आईसी हमारी 100% ओके है।
लेकिन ये सेम चीज़ हमको कहाँ मिलना चाहिए, हमारे रैम पे भी रैम मिलना आते हैं। चाहिए। रैम वाले किसमें, इसके मॉसफेट पे। हाँ फिर तो अभी फ़िलहाल तो इसमें इशू है, 100% श्योर होने के लिए यहाँ पे डीएसओ का हेल्प ले रहा हूँ। ये बोर्ड ऑन हो गया, इस तरह कोई पल्स नहीं। तो ऐसे केस में हमको क्या चीज़ चेक करना है, कहाँ पे जाना है हमको, क्या मॉसफेट ख़राब है या कुछ और प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले अपन जाएंगे हमारे इस रैम वाली आईसी में ठीक है। कि रैम आईसी की जो रिक्वायरमेंट्स है वो सही है कि नहीं। तो यहाँ पे क्या क्या इसकी रिक्वायरमेंट है, तो ये रहा हमारा रैम वाला आईसी PU4901 और आईसी का जो नंबर है TPS51716। ठीक। तो इस आईसी की अगर जनरल हम रिक्वायरमेंट चेक करें तो सबसे पहला इसका रिक्वायरमेंट है पिन नंबर 12 में 5 वोल्ट इनपुट। ठीक है। तो यहाँ पे चेक करते हैं इसका 5 वोल्ट इन हो रहा है कि नहीं हो रहा है इसमें। तो मैं ब्लैक रेड को थोड़ा सा उल्टा रखने वाला, बोर्ड ऑन हो गया है। चेक करने के लिए थोड़ा सा हेल्प चाहिए। पिन नंबर 5, तो काउंट करते हैं, पिन नंबर 1 इधर है तो 1 2 3 4 5। इधर पे लास्ट नंबर पिन है, सॉरी अपने को 12 नंबर पिन पे चेक करना है 5 वोल्ट। तो 1 2 3 4 5 10 11 12, तो ये 12 नंबर जो है एक्चुअल देखें यहाँ पे तो कैपेसिटर लगा हुआ है यहाँ पे हमारा। क्या लगा है यहाँ पे, कैपेसिटर। कैपेसिटर लगा हुआ है। इस कैपेसिटर में अगर मैं वोल्टेज चेक कर रहा हूँ, ध्यान देना कौन सा कैपेसिटर है। तो यहाँ पे PC4901, इस कैपेसिटर में मैं वोल्टेज चेक कर रहा हूँ तो ये 5 वोल्ट इसमें मिसिंग है। क्या 5 वोल्ट इसमें मिसिंग यहाँ पे देख सकते हैं। हो सकता है मल्टीमीटर में सही नहीं रखो, दूसरी जगह पॉइंट में चेक करता है, देखो यहाँ पे 19 वोल्ट बराबर दिखा रहा है। हाँ लेकिन इसके पिन नंबर 12 में एग्जैक्टली अगर चेक करो तो कोई वोल्ट नहीं आ रहा। एक बार आईसी के पिन में डायरेक्ट चेक करता हूँ, पॉसिबल है वहाँ पे इस कैपेसिटर में ध्यान से देखो तो कॉरोशन नज़र आ रहा है मुझे, कार्बन वगैरह। आईसी के पिन में 0.650 समथिंग कुछ वोल्ट आता है। अगर इसमें ध्यान से देखो तो मुझे लग रहा है इसमें कैपेसिटर में इसके कॉरोशन लगे हुए हैं, लेकिन ये ऐसे समझ में नहीं आएगा। इसके लिए अपने को यूज़ करना पड़ेगा माइक्रोस्कोप। हमारे पास माइक्रोस्कोप इसी यूज़ के लिए बना हुआ है, ये इसी यूज़ के लिए रखे हुए हैं क्योंकि हमको नॉर्मली खुले आँख में कई बार होते हैं मैग्नीफायर भी हमको हेल्प नहीं करते। तो यहाँ पे हम यूज़ करते हैं क्या, हमारा माइक्रोस्कोप। माइक्रोस्कोप। इसको मैं थोड़ा सा सेटअप कर लूँ, माइक्रोस्कोप किस तरह से होगा। तो यहाँ पे ये है अपना माइक्रोस्कोप लेंस है हाई क्वालिटी का। अब इसके थ्रू हम चेक करेंगे कि हमारे बोर्ड में जो ट्रैक्स मुझे जहाँ तक लग रहे थे कि अब मैं जो चेक कर रहा हूँ वो पॉसिबल सही चेक कर रहा हूँ कि नहीं, एग्जैक्टली इसमें कुछ इशू है कि नहीं। तो ये कैसे ओपन होगा, सबसे पहले उस लैपटॉप में कैमरे का सॉफ्टवेयर नहीं डाला हुआ है। इस लैपटॉप पे कैमरे का सॉफ्टवेयर है, तो इसको सबसे पहले ओपन करते हैं इसका सॉफ्टवेयर कैमरे का। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये कैमरे का हमारा आगे इस पर विजुअल ब्लर जैसा नज़र आ रहा है इसमें फ़िलहाल। तो इसको सेट करने के लिए हमारे पास ऑप्शन है, इस लेंस में एडजस्ट कर सकते हैं हम आसानी से, लाइट वगैरह भी जिसको चाहे कंट्रोल कर सकते हैं। हमारा एग्जैक्टली जो इशू मुझे नज़र आ रहा था इस आईसी के पिन नंबर 12 में। तो यहाँ पे ये क्या है 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12। इस 12 नंबर पिन के साथ में ये जो ट्रैक आई हुई है, ठीक से दिख रहा होगा। हाँ ठीक है, यहाँ पे ये रहा इसका 12 नंबर पिन। अब इस पिन के साथ में अगर देखें तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा इसका स्लाइड करता हूँ, ये रहा। ठीक है, तो ये रहा एग्जैक्टली पिन नंबर 12। यहाँ पे ये लगा है कॉरोशन लगा हुआ है इसमें कैपेसिटर में, बट अभी भी कुछ खास क्लियर नहीं दिख रहा। तो उसको क्लियर करने के लिए क्या करूँगा, इस कैमरे का थोड़ा सा फोकस सेट कर लूँ
पर्टिकुलर हमको कैपेसिटर तो उसको थोड़ा सा नीचे करना पड़ेगा। नीचे करने के बाद में एग्जैक्टली वहीं पे फोकस मिलेगा, इसको अच्छे से विजिबल कर लो। अब क्लियरली दिखाई दिया ये। यहाँ पे ध्यान से देखना क्या दिख रहा है। यहाँ पे तो बहुत सारा फंगस लगा हुआ है, ठीक, कोरोशन लगा हुआ है काफ़ी, ठीक, यहाँ पे कोरोशन लगा हुआ है। प्लस यहाँ पे जो ट्रैक दिख रहा है, देखो ये इसी का सेम ट्रैक है ये, बट ये ट्रैक काफ़ी ना क्या हो गया, पूरा ये खराब हो गया ट्रैक, ये एकदम थिन लेयर हो गया। इस कार्बन कोरोशन की वजह से ये लेयर, यहाँ ट्रैक ही डैमेज हो गया है। तो अगर ध्यान से देखें तो ट्रैक हमको कहीं ना कहीं यहाँ पे कटा हुआ टाइप का फील हो रहा है ये। सॉरी, फिर ये रहा इसका ट्रैक, है ना, और यहाँ से ये बीच से ये कट गया है ये, ठीक है। तो इस ट्रैक को हमको अच्छे से बिल्ड करना पड़ेगा फिर से, और यहाँ पे जो कोरोशन लगा है इसको भी हटाना पड़ेगा या कैपेसिटर चेंज करना पड़ेगा। तो सबसे पहले इस कैपेसिटर को अपन चेक कर लेते हैं। जैसे तो देखो नॉर्मली यहाँ पे देखने पे समझ में नहीं आ रहा है वो चीज़, ठीक है। तो हमको आइडिया तो हो गया, हम इसको कैसे चेक करेंगे। तो इस प्रोडक्शन में सबसे पहले इस कैपेसिटर को चेक करते हैं, कैपेसिटर शॉर्ट है क्या। प्रोडक्शन लगा हुआ है, मे भी पॉसिबल है हमारा कैपेसिटर ही शॉर्ट हो। नहीं दिखा रहा है किसी तरह का शॉर्टिंग, ग्राउंड के साथ एक साइड ठीक है, कोई शॉर्टिंग नहीं किसी तरह का, तो पड़ गया कैपेसिटर को। अब इसका ये जो पुराना वाला कैपेसिटर है, ये रहा इसका पुराना वाला कैपेसिटर, इसमें पूरा कोरोशन लगा हुआ है, कोई मतलब नहीं इसको, तो सीधा फेंक देते हैं, नया लगाएंगे इसमें। अब एक बार इसको अच्छे से क्लीन कर लेता हूँ और इसका ट्रैक बिल्ड कर लेता हूँ। तो ट्रैक कटा हुआ दिख रहा है मुझे, कि थोड़ा सा इसको रब करने पे क्लियरली अब दिखाई दे रहा है यहाँ पे इशू क्या है। यहाँ पे ये दिखाई दिया, ये बबल टाइप का हो गया, है ना, ट्रैक कड़ी है, पूरी तरह से सड़ गया है ये सीधे सीधे ट्रैक। तो इसको सोल्डिंग से करके अच्छे से इसको बिल्ड कर देते हैं फिर से। ट्रैक है ना, इससे जुड़ नहीं रहा है, हमको क्या करना पड़ेगा, वायरिंग करना पड़ेगा। तो पूरा ट्रैक जो है, अभी इसको थोड़ा सा रब किया अच्छे से आयरन से, कि पूरी तरह से नीचे का जो ट्रैक है वो अलग हो गया। यहाँ पे देखते हैं, ये यहाँ का पूरा ट्रैक जो है वो
अलग हो गया। ये देखो, पूरा जो एरिया है ये पूरा खाली हो गया। इसको आयरन से जब इसको सोल्ड करने की कोशिश कर रहा था ना, ये पूरा उखड़ गया। मतलब ये पूरा का पूरा यहाँ से पूरा डैमेज हो गया था ये। अब अपने क्या करना है, वायर के थ्रू यहाँ और यहाँ पे इसको जोड़ना है। जंपर वाला वायर समझते हैं इसको, फिर से देखा जाए सोल्डिंग हुआ है कि नहीं हुआ है प्रॉपर। ये इसको अच्छे से और क्लीन कर दूंगा, कोई इशू नहीं क्लीन करने का। बस बात इनकी प्रॉपर वे पे ये लगा होना चाहिए अच्छी तरह से। तो यहाँ पे एक्चुअली प्लास्टिक लेयर्ड लग गए हैं तो ये प्रोटेक्टेड रहेगा। ये जो ग्लू है, ठीक है, ये अच्छे से फिक्स हो गया बराबर। ये नहीं आएगा, ये इतना खास नहीं है। माइक्रोस्कोप से जूम करें तो ये थोड़ा सा गंदा दिख रहा है, ठीक है, इससे दिक्कत कुछ नहीं है। अब देखते हैं क्या हमारा ये रैम का वोल्टेज बनना स्टार्ट हो गया। पीएसओ से भी हम कंफर्म कर सकते हैं। कैसे? जैसे कि बताया हमारे यहाँ पल्स मिलेगा, ट्रिगर मेन्यू पे रखा हुआ। ये मेन मॉसफेट के गेट में रखा हूँ। जैसे पावर प्लग कर रहा हूँ, यहाँ पे वोल्ट दिखाया है ना। पहले यहाँ पे कुछ नहीं आ रहा था, अभी क्या दिखा और आया कुछ। अब इसको और चाहे तो अपन बारीक से अच्छे से चेक कर सकते हैं। सेटिंग थोड़ा सा करना अच्छे से। गेट पे रखा हुआ हूँ और ये पावर प्लग किया, बोर्ड जैसे ऑन होगा यहाँ पे तो सिग्नल दिखाना चाहिए। हाँ, 10 वोल्ट स्ट्रेट गया सीधा। स्पीड से दिखाता हूँ एक बार, अगेन हो सकता है कैप्चर नहीं कर पाए। हम तो वहाँ से समझ में आ गए वो पल्स बन गया करके। अगेन ट्रिगर मोड पे, हाँ, हमको यहाँ पे ये पल्स दिखाई दिया, मतलब कि हमारा वोल्टेज जनरेट हो जा रहा है। मल्टीमीटर से देखते हैं, वहाँ से तो हमको मिल गया कि हमारा बोर्ड जो है ट्रिगर करना स्टार्ट कर दिया। हमारी जो आईसी है वो पल्स देनी स्टार्ट करी। अब इसको फिलहाल बीएसओ को हटा देता हूँ। मल्टीमीटर चेक करते हैं यहाँ पे वोल्टेज आया कि नहीं आया, कितना वोल्ट आया। करने भी लगा दिया मल्टीमीटर। ये रहा हमारा, अगेन यहाँ पे वोल्टेज हमारा नहीं आ रहा था। पावर कनेक्ट किया, बोर्ड जैसे ही ऑन होगा मल्टीमीटर करेक्ट दिखा रहा है नहीं यार, थोड़ा सा चेक करो। केबल कई बार क्या होता है, हिल जाता है। पल्स वहाँ पे दिखाया तो था लेकिन वो पल्स प्रॉपर नहीं बना है अभी भी, मतलब इसमें अभी भी कुछ इशू है। और भी फिर से देखते हैं वोल्टेज लेवल पे ही। सबसे पहले हमारा 5 वोल्ट सप्लाई स्टार्टिंग में अपन चेक कर रहे थे, वो आएगी नहीं प्रॉपर। तो यहाँ पे 5 वोल्ट आ गए। 5 वोल्ट आ गया बराबर। 19 वोल्ट का तो यहाँ पे बनना तो चाहिए, हालांकि आउटपुट नहीं बना अभी भी। तो अगेन इसके स्कीमेटिक में आते हैं।
12 नंबर पे ओके, ठीक, 12 नंबर पे 5 वोल्ट ओके है। नेक्स्ट क्या चाहिए इसको वोल्टेज बनाने के लिए? ग्राउंड चेक करना, ग्राउंड। S5 S3 ये सप्लाई भी इसका इम्पोर्टेंट सप्लाई है, पिन नंबर 16 17। लेकिन इसमें एक दो आइटम और चेक करेंगे। वो चीज़ क्या है कि इसका VDD वोल्ट पिन नंबर 3 पे, तो ये रहा इसका VDD वोल्ट। यहाँ पे VDD वोल्ट भी नहीं बन रहा है ये, मतलब कि रैम आईसी अभी हमारी फंक्शन पे नहीं आई है कोई मिला के। अदरवाइज VDD वोल्ट भी हमारा बनता, तो रैम वोल्ट जब तक नहीं बनेगा हमारा VDD वोल्ट नहीं बनेगा, ठीक। अब क्या चाहिए अपने को? सबसे पहले तो S5 किस वजह से? हमारे 1.35 वोल्ट को इनेबल करने के लिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं S5 हमारा कितना नंबर दिया हुआ है, पिन नंबर 16। 16। तो मेरा ये रहा पिन नंबर 16। पिन नंबर 16 में हमारा यहाँ पे 3.3 वोल्ट अवेलेबल है, हाँ। ठीक है, ओके है। अब पिन नंबर 17 में भी एक बार देख लेते हैं। पिन नंबर 17 पे ये भी अवेलेबल है, 16 17 दोनों अवेलेबल। इसका मतलब ये है कि इसका जो नॉर्मल रिक्वायरमेंट अगर हम सोचें तो इसका रिक्वायरमेंट ओके हो, इसको वोल्टेज जनरेट करना ही चाहिए। हाँ। बट यहाँ पे वोल्टेज बना क्यों नहीं रहा है, अब उस चीज़ को हमको चेक करना है। तो इसमें एक हमारा आइडिया रहता है फीडबैक वाला। कभी कभी बहुत कम केस में ऐसा लेकिन इशू मिलता है हमारा, तो एक बार उस चीज़ को समझने की कोशिश करते हैं। फीडबैक का इशू तो नहीं है, इसका इनेबल तो ओके, अदरवाइज हमारी आईसी ख़राब है। वोल्टेज वर्सेस से कंटिन्यूटी शॉर्टिंग नहीं है किसी तरह का। हाँ, आईसी है, इसका रिक्वायरमेंट में जाने के लिए बहुत सारा ऑप्शन है, रेफरेंस वोल्ट ये वो, ये सब काम करने से पहले बेस्ट है कि एक बार क्या करें, इस आईसी को एक बार जनरल ट्राई करके देख लेते हैं कि कार्बन वार्बन वाला कई बार होता है जिसकी वजह से ऑन नहीं हो पाता या कुछ ना कुछ। क्योंकि पहला तो इसमें केस हमको मिल गया, कॉरोशन लगा हुआ था जिसको इसकी इनपुट सप्लाई नहीं मिला। नेक्स्ट जो काम है, एक बार आईसी को हल्का सा ट्राई करके देख लेते हैं, चुने लगा के मे भी पॉसिबल है इसके आसपास क्या होगा और कॉरोशन कार्बन लगा होगा जिसकी वजह से आईसी प्रॉपर तरीके से फंक्शन नहीं करेगा। तो इसके लिए प्लग करने के बाद चाहे तो आयरन से या हॉट गन से किसी से भी इसको ट्राई कर, अगर ध्यान रहे इसका पिन शॉर्ट नहीं होना चाहिए ऑन करने से पहले। देखिए वोल्टेज बने कि नहीं बने, VDD वोल्ट नहीं बना, इनपुट जो है इनपुट वोल्ट नहीं बना, जो भी इनेबल है, रिक्वायरमेंट है, requirement
क्या है, ट्रैक इधर से जो है ना सड़ गया था, इसको बिल्ड कर रहा था। अभी हो गया आपको। इनकी सप्लाई अभी भी नहीं बन रही है, इसी को निकाल दो। हेलो, स्टार्टिंग से बना लो। पूरा वीडियो ऐसी खराब खराब हो गई। तो अभी फ़िलहाल इसको रीसेट कर लेता हूँ। हमको पकड़ना क्या है इस केस में, हमारी आईसी सही है कि नहीं हमको वो पता लगाना है। तो अभी सबसे पहले क्या किया हूँ, इस रैम का जो कॉइल है इसको एक साइड से उठा दिया हूँ। इसको निकाल देते, ज़रूरत नहीं है। निकालने के बाद अब क्या देखेंगे इसमें हमारा क्या प्रॉब्लम है। स्टार्टिंग से हमारा रैम का सप्लाई रैम नहीं का रही सप्लाई नहीं बन रहा है। है। अब मैं कॉइल को उठाने के बाद में जब कॉइल लगा हुआ था तो मैं यहाँ पे गेट में क्या मिला था, तो एक पल्स मिल रहा था। हाँ, अभी कॉइल को उठा दे रहा हूँ, उसके बाद इसके गेट में देखते हैं क्या हमारा कंटिन्यू जो ऑन होने वाला पल्स रहता है। कुछ नहीं, अभी ये पावर कनेक्ट किया, ये इधर हमको क्या दिख रहा है, पल्स है। पल्स है। ये पल्स आईसी कब जनरेट कर पाए, जब वो सही होगा सही तभी तो होगा। जनरेट करेगा ना, सीधी सीधी बात। मतलब कि हमारा जो प्रॉब्लम इसमें क्या है, आईसी का प्रॉब्लम ऐसी नहीं है प्रॉब्लम इसमें। नहीं। आईसी 100% फंक्शन में है। अगर आईसी काम नहीं करता तो ये सीधा पल्स देता ही नहीं। अभी हमारे यहाँ पे वोल्टेज नहीं बन रहा है, इससे अलग ही नहीं। अलग ही। अभी एक बार इसके आउटपुट पे चेक करते हैं, हालांकि थोड़ी देर में बन जाए। तो फीडबैक भी अगर निकला हुआ है, कॉल तो हम हटा दिए, कंडीशन भी सही चीज़ होगा। इसमें क्या रखा हूँ, इसके आउटपुट वाले पॉइंट में रखा हूँ, ठीक है। मॉसफेट के आउटपुट वाले पॉइंट, यहाँ पे देखते हैं क्या मिलता है। पल्स मिल रहा है यहाँ। पल्स मिल रहा है, इसका मतलब आईसी जो है वो वोल्टेज बनाने की कोशिश कर रहा है ना। अब इसके एक दो और पॉइंट चेक करते हैं इस आईसी का। ये सो मल्टीमीटर फिलहाल हेल्प नहीं करने वाला हमारा। क्या चीज़ चेक करेंगे, इसका 5 वोल्ट इनपुट सप्लाई, तो वहाँ पे देखना ग्राउंड में रखो, चेक कर रहे हैं। इन 5 वोल्ट इनपुट वाला का हमारा इसमें बिगर मोड में नहीं कैप्चर कर पा रही है, नॉर्मल करके वोल्टेज चेक करते हैं कि इसको डीएसओ से 5 वोल्ट इनपुट, एग्जैक्टली 5 वोल्ट इनपुट यहाँ पे आ रहा है इसका, हाँ, है ना। आउटपुट का वोल्ट कोई वोल्ट नहीं है, स्टार्टिंग में थोड़ा वोल्ट बनने की कोशिश करता है, क्या देखते हैं। देख, हाँ, जरा सा टाइम के लिए क्या होता है, ये वोल्टेज जनरेट होता है लेकिन फिर अपने आप ये बंद हो जाता है। रैम वोल्ट तक पहुंच गए, पर इसका रेफरेंस वोल्टेज वीटीटी वोल्ट में एक बार देखते हैं, इसके साथ भी वोल्टेज बनाने इसको बनाने की कोशिश कर रहे हैं कि नहीं। और ये जो पॉइंट है ये वीटीटी वाले सप्लाई में रखा हूँ ना इसको। नहीं बना। एक्चुअल में होगा क्या, ये वीटीटी वोल्ट कब बनेगा, जब रैम वोल्ट बन जाएगा। वो रैम वोल्ट रिटर्न इस आईसी में आएगा। जैसे यहाँ पे अगर हम देख सकते हैं कि यहाँ पे देखें बी एल डी ओ इनेबल, है ना, एल डी इन समझ। ये इन क्या हो रहा है इसका 1.35 वोल्ट सप्लाई। ये जब सप्लाई इन होगा तब क्या करेगा ये वीटीटी का वोल्टेज। अभी ये सप्लाई स्टेबल नहीं है तो इसका बनने का हाथ ही पैदा है। अब इसका नहीं बनने का, तो यहाँ पे हमको सबसे पहले तो हम जाते हैं
ये रहा हमारा ये वाला कॉइल। इस कॉइल में एक बार ये स्विचिंग ले रहा है, उसके बाद ये बंद हो रहा है ना। अब इसका एक वजह हो सकता है हमारा इसका फीडबैक। तो इसका फीडबैक को देखते हैं, फीडबैक के लिए यहाँ पे क्या दिया है। पॉसिबल है यहाँ से हमारी आईसी में फीडबैक गया हो, तो एक बार इस सिग्नल को देखते हैं। हमेशा कॉइल के बाद ही रहता है वाला फीडबैक वाला। ये देखो पिन नंबर 9, यहाँ पे क्या लिखा है VDDQSNS। अभी इसका एग्जैक्टली प्रॉब्लम मिल गया है ना, क्या प्रॉब्लम निकला अपना। इसका एक और चीज़ ख़राब था, यहाँ पे रेफरेंस वोल्ट में जो रेजिस्टेंस लगा होना चाहिए, यहाँ PR4903, ये रेजिस्टेंस क्या था इसका, मिसिंग था, जिसकी वजह से ये वोल्टेज क्या होता हमारा पल्स बना रहा था। ये समझ लो हमारा स्टार्टिंग में आईसी 100% सही अपना सिम्टम दे ही दिया था, वही हमारा 100% प्रूफ हो कि आईसी सही है। और आईसी अपन चेंज भी नहीं किया, अपने कुछ करना पड़ा, जनरली ड्राइवर करके देखे हैं, जनरल छोटा काम, ठीक है। बाकी इसका एग्जैक्टली प्रॉब्लम हमको 100% कहाँ मिला, रेफरेंस। हमको पता कैसे चला कि हमारी आईसी जो है वो 100% ओके है। तो जैसे ही अपन पावर प्लग कर रहे थे, हमारा क्या मिल रहा था, गेट में अपने को इसका ट्रिगर मिल रहा है, पल्स मिल रहा था। तो फिर से दिखाता हूँ अभी, लेकिन वो पल्स का थोड़ी देर बाद चला जा रहा है। अभी उसमें देखते हैं, अभी ये पल्स कंटिन्यू है। पल्स दिख रहा है अपने किसमें, हाँ। पहले क्या था, पल्स आ रहा था उसमें चले जा रहा था। अभी तो इसमें बराबर है 100% और ये कंटिन्यू है। रेफरेंस वोल्टेज का मिसिंग था, ये वाला था, यहाँ पे कोई वोल्टेज नहीं बन रहा। रीज़न था हमारा ये वाला। अब रेफरेंस वोल्ट से पहले हम लोग कहाँ पे पहुँचे, तब जाकर रेफरेंस वोल्ट मिला अपने को। हम लोग आए इसके पिन नंबर 9 पे। पिन नंबर 9 में ये क्या करेगा, वोल्टेज सेंस करेगा। ये सेंसिंग क्या होगा, यही इनपुट सप्लाई इस रेफरेंस वोल्ट के। जब ये वोल्टेज रेफरेंस इसको फीडबैक मिलेगा भले थोड़ा सा समय के लिए हो, उधर क्या होगा, रेफरेंस का काम स्टार्ट होना चाहिए काम, ठीक है। तो यहाँ पे वोल्टेज रेफरेंस वाला जो है ये नहीं बन पा रहा था, यहाँ तक की सप्लाई मिल रही थी। जब अपन चेक किए तो यहाँ तक हमको इसको ट्रिगर मिल रहा, हालांकि हल्का सा मिलता चले जा रहा था। एक्चुअली में ये मिसिंग था कहीं ना कहीं पर। तो अब ये देखते हैं कि एग्जैक्टली इसमें वोल्टेज हमारा बन चुका है। वोल्टेज लेवल पे चेक करते हैं, ये पावर लगा दें, पावर कनेक्ट किया, ये पावर प्लग किया, वोल्टेज में सेट है डीसी पे, ये रखा यहाँ पे। अभी सीमोस नहीं लगा तो वो डायरेक्ट चालू होगा। देखो एग्जैक्टली कितना वोल्ट बना, 1.3 वोल्ट, एग्जैक्टली 1.3 वोल्ट बन गया। एम्पियर हमारा 275 तक जा रहा है। अब इसमें रैम लगा करके अब इसमें पर डिस्प्ले चेक करते हैं, क्या हमारा डिस्प्ले भी आ गया कि नहीं आ गया। तो अगर और कुछ इशू नहीं हुआ इस बोर्ड में, तो हमारा बोर्ड में क्या आ गया, हमारा डिस्प्ले आ ही जाना चाहिए। तो एक बार लगा के इसको कनेक्ट करता हूँ, सारा हेल्प कर देता है। अदरवाइज अगर डीएसओ का हेल्प अभी नहीं लेते तो कहीं ना कहीं हमारे दिमाग में क्या रहता है कि आईसी ख़राब है क्या, तो आईसी को और चेंज करने में लगे रहते हैं या कुछ ना कुछ और रिक्वायरमेंट में जाते हैं, है ना। लेकिन पल्स देखने पर हमको एक चीज़ कंफर्म होगी कि यार नहीं यार आईसी सही है, आईसी चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। जो भी प्रॉब्लम होगा किसी अदर सेक्शन में होगा। ये रहा पावर सप्लाई, सीमोस बैटरी अभी नहीं लगी है, देखते हैं। अभी 5 टाइम बीप देगा सीमोस का। पिन टेस्टिंग हमारा ये है और आगे भी वही काम करेंगे। कहीं भी ये डाउट वाला चीज़ नहीं, या कहीं भी ये नहीं कि तुक्का मारो, किसी भी आईसी को उखाड़ दो, किसी भी चीज़ को हिट मार दो, चेंज कर दो। जब तक श्योर ना हो तब तक हाथ लगाने की ज़रूरत नहीं। तो ये बराबर हो गया, सीमोस बैटरी लगा कर कंप्लीटली पैक कर लेंगे।